हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एमोक्सिसिलिन और पोटेशियम क्लावनेट फोर्ट सिरप के बारे में। यह सिरप आपको मार्केट में कई सारे ब्रांड नेम में मिल जाएगा। इसका जो पॉपुलर ब्रांड है वह मॉक्सिकैंड CV फोर्ट, क्लेबम फोर्ट नाम से आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, मॉक्सिकैंड CV फोर्ट सिरप में पर 5 ml में 400 mg एमोक्सिसिलिन और 57 mg क्लावोनिक एसिड होता है। अब हम बात करेंगे इसके डोज के बारे में। दोस्तों, यह एक एंटीबायोटिक सिरप है। इस सिरप को काफ़ी सारे बीमारियों में यूज़ किया जाता है। मुख्य तौर पर इस सिरप का यूज़ खांसी, जुकाम, निमोनिया तथा जख्म सुखाने में, फोड़ा फुंसी को सुखाने में इसका यूज़ करते हैं। इन सब स्थितियों में यह सिरप बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। अब हम बात करते हैं इसकी डोज के बारे में। तो दोस्तों, इस सिरप को 6 साल से ऊपर दे सकते हैं, 8 साल तक। अगर बच्चा ज़्यादा कमज़ोर है तो इसका यूज़ डॉक्टर के सलाह से ही करें। दोस्तों, 6 से 8 साल तक 5-5 ml दिन में 2 बार दे सकते हैं। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।